जिस राजा को अपने ताज पर घमंड था, उसे पता ही नहीं था कि जिस ताज पर वो गर्व कर रहा है वो ही उसकी बर्बादी की जड़ था। राजा आदित्य अपनी शान और ताकत पर इतना घमंडी था कि उसे बाकी लोग धूल से भी कम लगते थे। मैं इस धरती का सूर्य हूं, मेरी गर्मी से सब पिघलते हैं। इस ताज के आगे देवता भी नतमस्तक हों। महाराज, जनता भूखी है। मुझे जनता की भूख से क्या? मैं राजा हूं, मेरा आदेश ही सत्य है। राज्य के किनारे एक किसान रघु मेहनत को भगवान मानता था। बीज जमीन पर गिरकर भी बढ़ता है, क्योंकि वो झुकना जानता है। घमंड ऊपर उठाता है, पर गिराता बहुत जोर से है। बीज। काश राजा को भी ये समझ आता। राजा आदित्य, तुम अपने ताज पर नहीं घमंड पर राज करते हो। ये ताज सोना नहीं, श्राप है। पूजा। मेरा ताज श्राप? पूरे राज्य में मेरी पूजा होती है। पूजा नहीं, डर। घमंड का ताज कभी स्थायी नहीं होता। और हुकुम चलाओ। कोई नहीं रोक सकता तुम्हें, कोई नहीं रोक सकता। मैं कौन बोला है? तुम्हारा ताज। राजा समझ नहीं पा रहा था कि वो ताज पहन रहा था या ताज उसे। कल तुम्हें हारना होगा, उससे जो तलवार नहीं उठाता पर तुम्हारे घमंड को झुका देगा। राजा आदित्य कभी नहीं हारता। परीक्षा है? ये क्या है? बीज, अगर आप इतने महान हैं, इसे आज ही फलदार पेड़ बना दीजिए। ये असंभव है। जैसे बिना मेहनत के राज करना, जैसे डर को इज्जत समझना। दरबार में पहली बार राजा के शब्द हिल गए। झूठ बोल राजा, कह दे कि तू कर सकता है। मैं कर नहीं सकता। मैंने कभी कुछ खुद नहीं किया। जिस ताज ने तुम पर राज किया वो अब समाप्त है। मैं समझ गया, राज शक्ति नहीं जिम्मेदारी है। मुझे माफ कर दो।
राज वो नहीं जो ऊंचा बैठे, राज वो है जो सबको साथ चला है। आज से रघु इस राज्य का असली राजा होगा, क्योंकि ताज सिर पर नहीं दिल पर होता है। गर्व आपको ऊंचा उठाता है, पर घमंड आपको गिराता है। जो झुकना सीख गया वो कभी नहीं टूटता।